A very good evening, respected dignitaries, and Manisha ji, whom I've looked up to since my childhood. In fact, I remember you always, I've always remembered you as a lady who stood by what she wanted to do, and she faced all consequences, came out as a winner. So you are an empowered woman and an example for all of us, for sure. In fact, here I remember the lines that we are all broken, and that's how the light gets in. This is a very profound statement which tells us that yes, we all have challenges in front of us, we all have negativities, we have shortcomings within us, but we have to overcome all this and come out as winners with our attitude and the right spirit. And that's what Manisha ji is all about. I congratulate you for this beautiful book, a book about life, healed. I congratulate Neelam Kumar ji also for helping her get this beautiful life of hers into words and inspire all of us. In fact, we all know that cancer just sneaks in into our lives and takes away everything we have. It devastates us. And here, this is the point when we require a lot of motivation while going through these therapies and all. And this book can really motivate these cancer patients. The agonies can be taken care of with this book. I'm sure with this book, you would also be remembering those days where unbelievably you braved all these challenges, and with your resilience, you came up as a winner. So I congratulate you for this book. It's really helpful to all of us, and we should always remember that when we feel this, that nothing is possible now, we should always remember there are things which are always possible, taking an example from her. So let's always look in for rainbows when there are rains. Let us look in for light, for the stars when there is darkness. And always let us remember Manisha ji's life as a role model so that we also brave all these challenges and get ahead with life. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you, Amrita. Deepthi, where are you? Deepthi Navalia. Manisha, come right here. Yeah, that's the way it should be. I must say that it's been such a long... I have so much to say about Manisha, but the more I think of her journey, because I have been witness to most of her journey from Saudagar onwards till date, I'm just so amazed at the positivity of how she took this thing called cancer. The way she, there was so much, I remember meeting her, where are you? Come here, I want you to be here. I remember meeting you in New York when she was she was on a bed, more meditating than anything. I couldn't understand. I was quite baffled. I didn't know what to offer, what to say. I met Didi. Yes, I met her mom. She was very much there all the time. Besides Manisha, it was. You know, having known Manisha all this while from the early days till now, I think what cancer has done for Manisha is really amazing. I'm very happy to see this line, how it has given her a new life. I have found a new friend, a new human being in her, a new Manisha Koirala, and I'm so thrilled for this person that has emerged. I can only say that I'm very, very touched, I'm very proud, I'm very moved seeing her go through whatever she has, and I hope that her experience will be a learning and inspiration for many, many people. Thank you.
Thanks, Deepthi. Zilha is next. Zilha. ज़्यादा नहीं आता लेकिन दो लाइनें सुना देते हैं क्योंकि मनीषा और हमारी दोस्ती इसी वजह से है. मुबारक हो मेरे मुश्किल कुशा की आमद आमद है. मैं मुबारक हो तहूर जिस पे नाजा शुजा जिस पे कुर्बान उसी मुश्किल कुशा मुश्किल कुशा की आमद आमद है. मुबारक हो. Purva Kothari to come up and say a few words. I'm so happy to be here today to be a part of this noble cause, and I've seen my mom go through this, so even more I'm happy to be a part of this. And क्या कह रही थी आप? मैं कह रही थी कि बहुत बहुत शुक्रिया आप आई. थैंक यू सो मच मैम. माय प्लेजर. कुछ और कहिए. मैं खुद बात नहीं कर सकती हूँ. कोई मुझे कुछ सवाल पूछेगा तो उसका मैं जवाब दूंगी. आई डोंट नो. सी नाउ यू नो व्हाट इट इज टू बी पुट इन अ स्पॉट. आ जाओ बेटा. नो दिस इज नमस्कार. ऑल माय फ्रेंड्स ऑल माय लवली लवली पीपल in front of me, and she's one special person in my life. I've not been able to feature in her life as much as I would like to, but she by default has always featured in my life. I just want to say that from the very first moment I set my eyes on you, she just threw caution to the wind and she just glided through life, and then life hit her, right? And now she continues to do the exact same thing, which is a huge, huge, huge lesson for me. So thank you, Manisha, for teaching me that lesson. Itni choti si umar mein aapne mujhe itna bada sabak sikhaya. Look at that glow. See that smile? That says it all. Okay. Ek aur sawal puch lijiyega. Thank you, ma'am, for coming. Really, it matters. It means a world to me that you've come. Thank you, ma'am. Thank you so much. God bless you. Namaskar. We're now going to officially release the book. So can I request all our friends who've spoken to please, I can't ask you to come up on stage, it's too little and she has too many friends. So maybe come here and we'll release the book. Neelam, can we also have you join us on stage, please? Also Farha Jamal.
रेखा मैम, मनीषा जी के साथ सर मैम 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 इसको अपने अलावा कुछ जितनी मैम जितनी मैम देखा जी क्या करना है अरेंज करें तो शॉट मिल रहा है पहले वो जब मैं मनीषा जी के बारे में सोचती हूँ तो मुझे इतने मतलब लम्हे याद आते हैं जब मैंने पहली बार बॉम्बे देखी थी या दिल से या 1942 अ लव स्टोरी मेरे पिताजी एक लड़की को देखा बहुत गाते थे उन्हें वो गाना बहुत पसंद था एंड ही यूज़ टू लव मनीषा कोइराला एंड ऑफ कोर्स एवरीबडी ऑल ऑफ अस एज अ फैमिली लव्ड हर तो जब मैं पहली बार मुंबई आई और फिल्मों में मैंने काम करना शुरू किया था मेरा एक्चुअली एक ही विश था कि एक फिल्म में मैं मनीषा जी के साथ काम कर पाऊँ और फाइनली इतने साल बाद उनके साथ संजू में काम करने का मौका मिला इवन दो वी डेंट हैव अ शूट टुगेदर जस्ट बींग इन द सेम फिल्म सो दैट वी हैड इंटरेक्शन ड्यूरिंग द प्रमोशंस एंड ऑल वॉज जस्ट वंडरफुल मैं यही कह सकती हूँ कि एज अ फैन एंड एज एन आर्टिस्ट इट्स ट्रूली इनक्रेडिबल टू विटनेस हर जर्नी और उन्होंने जिस तरह से जितनी ऑनेस्टी से अपनी जर्नी का प्रदर्शन इस किताब के द्वारा दिया है सबको और सबसे ज़्यादा आई थिंक जब लोग कैंसर के बारे में सोचते हैं उनके मन में जो डर या खौफ पैदा होता है वो शायद एक प्रकार से ये किताब पढ़ने के बाद वो शायद खौफ कम हो जाए डर कम हो जाए क्योंकि उन्होंने इतनी सरलता से इतनी खूबसूरती से अपने जर्नी का बयान किया है और उनके ट्रीटमेंट का भी बयान किया है और शी इज़ एक्चुअली स्पोकन अबाउट हाउ कैंसर मेड हर अ बेटर पर्सन अ हेल्दियर पर्सन अ मोर डिसिप्लिन्ड पर्सन सो शी इज़ एक्चुअली ट्रीटेड दिस लाइफ थ्रेटनिंग इलनेस एज अ गिफ्ट एंड शी इज़ स्पोकन अबाउट इट दैट वे एंड आई थिंक इट्स सच अ
wonderful way of looking at it. And मुझे लगता है कि ये किताब से लोगों को प्रेरणा मिलेगी, inspiration मिलेगी, लेकिन सबसे ज़्यादा I think उनके जो fans हैं, उनके जो you know well-wishers हैं, उनके मन में इनके लिए और भी प्यार जागेगा. ओके, इसी के साथ में क्या कहना चाहेंगे आप उन लोगों को जो कैंसर से पीड़ित हैं, जो अभी भी गुजर रहे हैं कैंसर से? मैंने कैंसर को बहुत करीबी से देखा है. आई थिंक अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में और दुनिया में ऐसा समय है कि आपके जान पहचान में एक तो इंसान होता ही है जिसे आप कैंसर से जूझते हुए देखते हैं. बहुत कहानियाँ दर्दनाक होती हैं, बहुत अनफॉर्चुनेट एंड्स से मीट होती है, लेकिन आई थिंक एक चीज़ जो और बहुत मतलब स्ट्रॉन्गली लोगों को समझ में आ रहा है कि कैंसर नाम सुन के एक मतलब इंस्टेड ऑफ फीलिंग फियर, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू फील पॉजिटिव एंड ट्रीट द इलनेस विद दैट स्ट्रेंथ इट नीड्स. क्योंकि अगर आप नाम बीमारी का नाम सुन के ही घबरा जाएंगे, डर जाएंगे, तो फिर ऑब्वियसली बीमारी से हार सकते हैं. अगर बीमारी को हराना है तो उससे आपको बहुत स्ट्रेंथ और डिटर्मिनेशन से करना पड़ेगा. बट आई थिंक द बिगेस्ट लेसन इन दिस इज़ कि आई थिंक हम सबको इस बात की समझ और ज़्यादा आती जा रही है कि लाइफस्टाइल, एनवायरमेंटल जो इन्फ्लुएंस है, जैसे कि जिस तरह का हवा हम सांस ले रहे हैं, जिस तरह का खाना हम खाते हैं, जो एक डेली डिसिप्लिन रखना, वक्त पे सोना, वक्त पे उठना, वक्त पे खाना, ये सब जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसे हमने शायद एक तरह से नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया था, वो और लोगों के समझ में आ रही है कि अगर कैंसर जैसी बीमारियों को दूर रखना है तो ये सब हमको करना ही होगा. आज भी बॉलीवुड से शॉकिंग न्यूज़ आई, राकेश रोशन को भी कैंसर है, ऋतिक ने ट्वीट करके कहा है, उनके हेल्थ के लिए प्रे कर रहा है, क्या कहना चाहिए? बिल्कुल, आई मीन हेल्थ के लिए तो प्रे ही कर रहे हैं, क्योंकि जब भी हम किसी की भी बारे में सुनते हैं तो ऑब्वियसली द फर्स्ट थिंग दैट कम्स टू माइंड इज़ प्रेयर्स एंड गुड विशेज. तो राकेश जी के लिए मेरी ओर से गुड विशेज़ हैं, प्रेयर्स हैं. वो बहुत अच्छे इंसान हैं और मेरी उम्मीद यही है कि वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे. लेकिन आई थिंक सबसे अच्छी बात जब कोई जो पब्लिक पर्सनालिटी जब कभी किसी डिज़ीज़ को, किसी इलनेस को ओवरकम करता है, तो आई थिंक वो बहुत सारे लोगों के लिए प्रेरणा बनकर आते हैं. क्योंकि जैसे कि मैं पहले भी कह रही थी कि it's important to get good news also. It really encourages more people. इसके अलावा मैं accidental prime minister की मुश्किलें और बढ़ती जा रही हैं. आज भी कब है दर्ज हुआ है, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? I think ये कोई भी debate important होता है. I think it's important to debate because subjects like this do give room for debate. I guess they are made to create a conversation and debate. I really believe in freedom of speech. मैं हमेशा कहती हूँ कि किसी भी फिल्म, कोई भी वो फिल्म हो, I think एक free democratic society में, एक free democratic system से फिल्म को release करना और फिल्म का release होना बहुत ज़रूरी है, चाहे उसका जो भी mindset हो, वो जो भी represent करता हो. I think as a mature society हम सब में ये क्षमता है कि हम खुद एज एन ऑडियंस ये determine कर पाए कि जो हम देख रहे हैं क्या वो सही है, क्या वो गलत है. तो मैं जब भी किसी भी फिल्म के साथ कोई रुकावट आती है, मैं हमेशा यही कहती हूँ, और इस फिल्म के लिए भी मैं यही कहूँगी कि एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस होता है. एक हमारा सर्टिफिकेशन बोर्ड है जिन्होंने आई एम श्योर फिल्म देखी है और वो उसके हिसाब से उसको सर्टिफिकेशन भी मिली होगी. तो एवरी फिल्म शुड गेट इट्स ड्यू अपॉर्चुनिटी टू रीच द ऑडियंस, एंड इट्स अप टू द ऑडियंस टू डिटरमिन वेदर अ फिल्म इज़ वर्दी ऑफ देयर व्यूइंग, गुड, बैड, अगली, वट एवर. मैं फ्रीडम स्पीच की बात कर रहे हैं, आप नसरुद्दीन साहब फ्रीडम स्पीच पे ही सवाल सवाल उठा रहे, इसके लिए क्या कहना है आपका उनके ट्वीट के लिए? देखिए अनफॉर्चुनेटली क्या हो रहा है, जब भी कोई कुछ कहता है ना तो बहुत पोलराइजिंग ओपिनियंस इमर्ज होती हैं, और मुझे एक्चुअली उससे सबसे ज़्यादा डर लगता है. क्योंकि अगर हम फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करें तो आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू गिव एवरीबडी द अपॉर्चुनिटी टू से व्हाट दे हैव टू, एंड फॉर एवरीबडी एल्स टू ऑल्सो हैव द एबिलिटी टू लिसन टू व्हाट समबडी इज सेइंग.
फिर वो आप आइडिया एक्सेप्ट कर सकते हैं या रिजेक्ट करते हैं वो आपके ऊपर है, और किस तरह से हम किसी आइडिया को रिजेक्ट करते हैं या एक्सेप्ट करते हैं वो हमारी सोसाइटी पर रिफ्लेक्ट होता है, और हम किस तरह का समाज है उस पर रिफ्लेक्ट करता है। तो मेरे हिसाब से अगर नसीरुद्दीन शाह जी ने कुछ कहा है, कुछ सोच समझ कर ही कहा होगा ना, कोई ऐसे खाली कोई ऐसे कमेंट या कोई ऐसी बात कभी नहीं करेगा अनलेस उनके जहन में, वो इतने मैच्योर आर्टिस्ट हैं, इतने सालों से वो काम कर रहे हैं, उन्होंने ज़िंदगी देखी है, मुल्क देखा है, वो जानते हैं क्या हो रहा है, और उन्हें उनके अगर अंदर उनके भीतर कोई अगर ख्याल बना हो और उन्होंने वो ख्याल जाहिर किया है तो वो उनके मन की बात है। आई थिंक बहुत अनफॉर्चुनेट हुआ कि उनका वो जो इवेंट में वो जाने वाले थे वो कैंसिल हो गया। ये किसी के साथ नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक जैसे कि मैं कह रही थी, एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में सबको मौका मिलना चाहिए अपने ख्यालों का जाहिर करना, अपने बातों का प्रस्ताव रखना, लोगों के सामने अपनी सोच बतलाना। थैंक यू। ओके मैम, सबसे पहले तो आज बुक लॉन्च हुई है, सबने बहुत तारीफ कर ली है, सब आप क्या कहना चाहेंगे? मैं बहुत बहुत दिल से शुक्रगुजार हूँ, सबको थैंक यू बोलना चाहूँगी कि मेरे जो मित्र लोग हैं, जो मेरे सपोर्टर्स हैं, जो मुझे इतना उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया, प्यार दिया और सपोर्ट दिया मेरे बुक लॉन्च में आके, और सारी अच्छी अच्छी बातें बोल के तो मैं उनको दिल से शुक्रिया बोलती हूँ। अच्छा जी, कितना किस तरीके से देखते हैं आपकी सारी जर्नी को, इतना कुछ हुआ, इतना बदलाव आया, अभी सब, अब क्या कहना चाहेंगे? ये मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से ये एक गिफ्ट था मेरे लिए, और जब भी कोई मुश्किलें आती हैं हम लोग परेशान हो जाते हैं, लेकिन मुझे लगता है मुश्किलें आती हैं हमको कुछ सिखाने, कुछ बहुत ही अच्छा कुछ गिफ्ट दे के जाती हैं, और मेरे हिसाब से एक मुझे तो कैंसर आया और झंझोड़ दिया, लेकिन उसके अब मैं वापस मुड़ के जब देखती हूँ तो इतना कुछ दिया मुझे, एक नया अंदाज जीवन को देखने का दिया, एक नया हौसला दिया, और मुझे पूरी तरह से आई फील कि मुझे ये एहसास हुआ कि जीवन जो होती है कितना महत्वपूर्ण है, और जो अपना हेल्थ कितना महत्वपूर्ण है, तो ये सब का मुझे यू नो अवेयरनेस हुआ। मैम, वाज इट वेरी इमोशनल टू रिविजिट दैट फेज फॉर द बुक अगेन? यस, इंडीड इट वाज, बिकॉज टू बी एबल टू रिमेंबर एवरीथिंग इन डिटेल, टू बी एबल टू यू नो जस्ट रिविजिट एंड स्टे विद दैट एंड ईच एंड एवरी डिटेल, इट वाज़ रियली पेनफुल। और मैं तो बहुत बार किताब को बंद कर चुकी थी, मुझे लग रहा था कि मैं ख़त्म नहीं कर पाऊँगी किताब, मुझे लग रहा था कि मैं लिख नहीं पाऊँगी किताब, तो काफ़ी बार ऐसा हुआ कि मुझे लगा कि आई एम गोइंग टू दिस वाज अ बैड आइडिया एंड आई शुड नॉट अटेम्प्ट राइटिंग, सो मैंने किताब को काफ़ी बार बंद भी किया। What kept you going? I guess I just wanted to tell the story and I wanted people to know and I wanted to encourage myself as well as other cancer patients who've been diagnosed, and that, you know, that hope, that thing kept me going. Plus I had a great support system with my publisher, Gurveen, jo aaj, you know, she's so adorably, she has been part of this whole process. Gurveen, jo meri publisher hai, unhone bhi mujhe bahut wo diya, encouragement kiya. देखिए, ये जो मैं एक ही चीज़ कह सकती हूँ कि आई एम श्योर देर इज़ अ वे आउट, कि हौसला ना हारें, ये इन सब चीज़ों का ट्रीटमेंट होता है आजकल,
हालांकि बहुत डरावनी चीज़ है, लेकिन फिर भी इसका कुछ ना कुछ अच्छा वो होता ही है, इलाज होता ही है. तो आई एम श्योर ही विल कम आउट विनर एंड आई प्रे टू गॉड दैट ही कम्स आउट विनर. इसके अलावा बॉलीवुड में ये खबर नॉर्मल सी बन गई है, इसके पीछे क्या रीज़न मानती हैं? देखिए बॉलीवुड के तो हमको पता चलता है क्योंकि सब सेलिब्रिटीज़ हैं, सबके बारे में पता चलता है. ये बहुत ही डरावनी चीज़ हमारी सोसाइटी में है जो कि काफ़ी हम लोग को बाहर के जितने भी होते हैं हमको पता नहीं चलता है. ये अमेरिका में जो स्टैटिस्टिक मैंने पढ़ा था कि डेवलपिंग कंट्रीज़ में होने वाले हर एक 3 व्यक्ति में एक को कैंसर होगा. तो मतलब कि इसीलिए हमको कैंसर के बारे में ना पूरा अर्ली चेकअप कराना चाहिए ताकि अगर डिटेक्ट अर्ली हो जाता है तो उसके इलाज भी अच्छी तरह से हो सकता है. सो अर्ली डिटेक्शन, सो प्लीज़ बी माइंडफुल ऑफ इफ़ योर बॉडी इज़ गिविंग एनी साइन एंड सिम्टम. तो डरिए मत बट लेकिन डरिए मत लेकिन डॉक्टर से डॉक्टर के पास जाके अपना पूरा वो चेकअप करा लें और एक हेल्दी लाइफस्टाइल अगर हम लोग रखते हैं, क्योंकि ये जो वातावरण इतना प्रदूषित हो चुका है और हमारे लेवल स्ट्रेस लेवल इतना ज़्यादा है, काम में कंपटीशन इतना ज़्यादा है, स्ट्रेस लेवल इतना हाई है, तो हम लोग बहुत भागते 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 हमको ये भी एहसास नहीं होता कि शरीर हमारा थक गया है और हमको शायद आराम की ज़रूरत है, हमको शायद ब्रेक की ज़रूरत है. ये एक साइन होता है एक ज़िंदगी को देने में कि भैया अभी तुम रुक जाओ, बहुत दौड़ लिए, बहुत भाग लिए, रुक जाओ, अपने आप को देखो. You know, so I guess. Thank you. Thank you. Thank you.